दोस्तों, रिटायरमेंट के बाद सेना के कुत्तों का क्या होता है? क्या सच में उन्हें गोली मार दी जाती है? चलिए जानते हैं। दोस्तों, कुत्ता इंसान का वफादार दोस्त होता है और दुश्मनों का पता लगाने के लिए इन्हें भारतीय सेना में इस्तेमाल किया जाता है। दोस्तों, इंडियन आर्मी में जवानों की तरह कुत्तों को भी रिक्रूट किया जाता है। ट्रेनिंग में उन्हें बॉम्ब या कोई भी विस्फोटक सूंघने के लिए तैयार किया जाता है। सेना ज्यादातर लैब्राडोग, जर्मन शेफर्ड, बेल्जियम शेफर्ड जैसे नस्ल के कुत्तों को रिक्रूट करती है और इन कुत्तों को रैंक और नाम भी दिए जाते हैं। रिपोर्ट के अनुसार 2015 से पहले इन सेना के कुत्तों को गोली इसलिए मार दी जाती थी क्योंकि सेना के लोगों को डर था कि रिटायरमेंट के बाद कुत्ते गलत हाथों में न पड़ जाएं, क्योंकि कुत्तों को आर्मी के सेफ और खुफिया ठिकानों का